अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब कैसे हैं? आज हम सुजुकी कल्टस जो ओल्ड मॉडल है इसका इंजन मुकम्मल हराल करेंगे और आपको बताएंगे इसके इंजन हराल पे कितना ख़र्चा आता है और इसमें हम तमाम पार्ट्स जैपनीज़ डाले हमारा कितना ख़र्चा इसके इंजन पे आ जाएगा मुकम्मल। और साथ ही इसका जो बोर है, क्रैंक है, कहाँ तक हम इसको ग्राइंड कर सकते हैं। अक्सर लोग सवाल करते हैं कि कहाँ तक हम इसको ग्राइंड करें और कहाँ तक ये चलेगी, तो ये भी आपको बताएंगे और आपको बताएंगे कि साइज़ आपने किस तरीके से चेक करना है और क्या